ਦੇਸ਼ ਅੰਤਰਾਂ ਕਾਲਾ ਤਾਂਤੇ ਨਕਲੀ ਕਰੰਸੀ ਉੱਤੇ ਠੱਲ ਪਾਉਣ ਲਈ ਭਾਜਪਾ ਵੱਲੋਂ ਨੋਟਬੰਦੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਠੁਸ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਰਨਾਲਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਿੱਜੀ ਬੈਂਕ ਦੇ ਏਟੀਐਮ ਵਿੱਚੋਂ 4000 ਦੀ ਨਕਦੀ ਕਢਾਉਣ ਆਏ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੂੰ 2-2000 ਦੇ ਚੂਰਣ ਵਾਲੇ ਨੋਟ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏ ਐਸਐਸਪੀ ਦੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਇੰਚਾਰਜ ਜਸਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਇਸ ਘੁਟਨੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੋਹ ਉਦੋਂ ਹੋਰ ਵੱਧ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਬੈਂਕ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ परमिंदर सिंह मुताबक बैंक अधिकारी उन्होंने गल सुन लिये भी तैयार नहीं, नहीं। पासे ने दूजे पास बैंक अधिकारियों ने कैमरे अगर कुछ भी बोलने तो साफ इनकार कर दिता है शाम को साढ़े सत बजे एच डी एफ सी के ए टी एम में जाकर पैसे निकाल रहा था तो पास ही गुरमेल जो इनका बैंक कार्ड का है एच डी एफ सी का बैंक कार्ड वो भी था और जब हम दस हज़ार निकाले और आठ हजार एक निकाले उनमें से दोनों ही टर्म में जो दो नोट जाली जो चूर्ण कंपनी के बनाए हुए हैं ये सुबह मुझको पता लगा कि ये जाली है बैंक मैनेजर के पास मैं रिटर्न कंप्लेंट दी है और रिटर्न कंप्लेंट पे उनके उन्होंने हमें अभी तक कुछ नहीं बताया और फ़ोन पे भी मैं उनको पूछ रहा हूँ कि भैया इसका क्या हुआ है मेरे जो चार हज़ार जाली हैं इसमें कौन जिम्मेवार है मेरे बताइए उन्होंने बताया कि विपिन कुमार ठेकेदार है वो बताएगा आपको और विपिन कुमार का मुझको नंबर भी दे दिया विपिन कुमार ने मैंने विपिन कुमार को फ़ोन लगाया और विपिन कुमार कह रहा है कि बी बताएगा बैंक मैनेजर बताएगा और वो आपस में ही बता, में ये बता आप की वार्तालाप कर रहे हैं उन्होंने बम्बे में भी फ़ोन किया है मेरे साथ फ़ोन तो पे कि तो बताया है कि जो आपको बैंक मैनेजर ही तो इसका जिम्मेवार होगा